हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा जिसका अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपकी जो बिल्डिंग है वो अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बन सकती है। लेकिन दोस्तों इसमें दो तरह की बिल्डिंग्स बनती है जब हम अर्थक्वेक को ध्यान में रखते हुए बिल्डिंग्स को बनाते हैं। एक तो बनती है अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बिल्डिंग जिसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे, और एक बनती है अर्थक्वेक प्रूफ बिल्डिंग। तो देखिए दोस्तों, जो अर्थक्वेक प्रूफ बनती है वो काफ़ी कॉस्टली पड़ती है और उसको बनाना इतना जो है वो फायदेमंद नहीं है, थोड़ा सा यूजलेस ही है वो। उसका रीज़न ये है कि बहुत सारे जो इंजीनियर्स हैं वो अर्थक्वेक प्रूफ बिल्डिंग बनाने से नॉर्मल घरों में वो उस चीज़ से बचते ही हैं। उसका रीज़न ये देखिए, जो बहुत ही हाई मैग्नीट्यूड का जो अर्थक्वेक होता है जैसे कि 7 या 8 का, तो वो लगभग 400-500 सालों में एक ही बार बहुत ही रेयर आता है। और जो हमारी जो बिल्डिंग की जो लाइफ होती है वो लगभग 50 से 100 साल के बीच में होती है अप्रॉक्स। आज के टाइम पे 50 ईयर्स की जो एक बिल्डिंग की लाइफ मानी जाती है। तो देखिए बिल्डिंग की लाइफ 50 साल है और जो भूकंप आना ही जो है वो 400-500 सालों में एक बार बहुत ही रेयर है। तो उसके लिए अगर आप बिल्डिंग को डिज़ाइन कर रहे हैं तो वो मेरे हिसाब से समझदारी नहीं है। लेकिन जो अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बिल्डिंग बनती है उसमें इतना जो है वो प्राइस का इतना डिफरेंस नहीं आता है, मतलब थोड़ा बहुत ही फर्क पड़ता है। लेकिन जो आपकी जो बिल्डिंग है वो अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बन जाती है, मतलब कि अगर कोई भूकंप वगैरह आता है तो आपकी जो बिल्डिंग है वो एकदम से कोलैप्स नहीं होती है, इतना डैमेज नहीं आता और आप उसमें जो है ईजिली बच के निकल सकते हैं। कोई भी लाइफ की जो है वो लॉस नहीं होता है उसमें, और जो भी आपका सामान है उसमें भी जो है वो किसी भी तरह का डैमेज नहीं आता है।